दोस्तों होली के दिन दोनों लड़कों ने यहाँ दूध लेकर जाने वाली लड़की के ऊपर गुब्बारा में पानी भरकर उसको मार देते हैं। उसका हाथ को लगकर सारा दूध नीचे गिर जाता और तभी यह लड़कों ने हंसते हुए वाहन से चले जाते हैं। तभी इस लड़की ने रोते हुए बोला थी, अरे अब तो मलकिन मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी, वापस जकर दूध नहीं है, इतने सारे पैसे मेरे पास तो नहीं है, चलो देखते हैं क्या होगा, देखा जाएगा बोलकर चले जाती। घर को आने के बाद अपने मलकिन इस लड़की से दूध पूछती है। इस लड़की ने रास्ते में हाई और सारा कुछ बात बता देती। अरे मेरे सामने यह सब नाटक नहीं चलता, पता है इसमें सारा 3 लीटर दूध कितना महंगा हो गया है। तभी वाहन पर उसे लड़का आकर बग ले लीजिए आपका सामान बोलकर देने लगता। प्लीज नौकरानी ने यही लड़का था बोलकर बोल देती। आगे लड़के के साथ मलकिन जो करने वाली है उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में इस मलकिन ने अपने देवर को इस लड़की से माफी मांगने